क्या आपने कभी सोचा है कि एक छोटा सा तोता इंसानों की तरह हेलो या नमस्ते कैसे अपनी जीभ को कंट्रोल करते हैं। अब बात करते हैं सबसे दिलचस्प हिस्से की, दिमाग। तोतों के ब्रेन में कोर और शेल्स नाम के खास हिस्से होते हैं जो आवाज सीखने और उसे परफेक्ट करने के लिए बने होते हैं। यही वजह है कि तोते सिर्फ सुनते नहीं बल्कि याद रखते हैं और फिर बिल्कुल वैसा ही दोहराते हैं। लेकिन सवाल ये है, तोते ऐसा करते क्यों हैं? जवाब है सोशल बॉन्डिंग यानी सामाजिक जुड़ाव। जंगल में वे अपने झुंड के साथ जुड़ने के लिए आवाज की नकल करते हैं और जब वे हम